गाइस आज वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो आज बाहर व्लॉग शूट नहीं किया, आज व्लॉग शुरू कर रहे हैं फैक्ट्री में। तो बाहर यार आज बिल्कुल सीधी सी बात है, दिल नहीं था। सो के बहुत लेट उठा हूँ, सोए ही 12-1 बजे था। इन्होंने जट वगैरह सोने नहीं दिया काशी में। 12-1 बजे सोया हूँ। तो कल तबीयत बहुत ख़राब थी, पूरी रात सोया हूँ। दिन में वैसे आपको पता है तबीयत बंदे की ठीक भी हो तो दोस्त बैठे हो नींद नहीं आती, तो गुजारा है अब तबीयत का थोड़ा। तो आज फैक्ट्री में व्लॉग शुरू कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह कल एक दोस्त हमारा जो व्लॉग में भी आता है, कल आपको बताते हैं, वो वापस जा रहा है महीने डेढ़ के लिए छुट्टी। तो महीने के लिए तो पक्का जा रहा है 1 मंथ। तो आपको कल वो भी बताएंगे कौन जा रहा है। तो आज अभी फैक्ट्री में व्लॉग शुरू किया है, मैंने सोचा चले आपको अपना फैक्ट्री टूर ही करा दें। तो बाकी फैक्ट्री टूर जितना हो सकेगा, शूटिंग की इजाज़त या पूछा है मैंने जीएम से, जितना शूट की इजाज़त होगी। मैंने कहा मैंने ब्लॉग करना है, एक दिन मुझे पूरा चाहिए फैक्ट्री की टूरिंग के लिए। तो लीड 1 है, लीड 4 तक है, हम लीड 4 में काम कर रहे हैं। तो इसकी 11 फैक्ट्री है मालिक की। मैंने कहा अगर आते हैं तो ये सारी एक ही है, मोटिव्स इसके नाम से कपड़े का ब्रांड है। मैंने उन्हें कहा अगर आप इजाज़त ले दें तो मैं लीड 1 से लेकर लीड 4 तक जितनी मैं शूटिंग कर सकता हूँ करूँगा। मैंने इजाज़त तो ली है। मैंने कहा अगर आप बात कर लें, अगर जितना हो सका मैं अपना शूट वगैरह करूँगा, ब्लॉग मैंने अपने व्यूअर्स को दिखानी है फैक्ट्री वगैरह। उन्होंने कहा अच्छा मैं बात करता हूँ एचआर से। तो एचआर वगैरह से बात कर लेना अगर, तो उसके बाद देखेंगे। उन्होंने कहा कि क्या करना है, कभी क्या करें, ये शीशे में पड़ा है इसी में। मैंने कहा चले बात कर। तो इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर अपना आईफोन भी बाय कर रहे हैं, बस दुआ करें, सपोर्ट करें। तो फैक्ट्री टूर मैंने जितना शूट कर सका, बिल्कुल कोई रिस्क नहीं अभी लेना जहाँ पे भी। तो जितना शूट मैं कर सका व्लॉग फैक्ट्री के अंदर। फैक्ट्री वैसे जो हमारा एरिया है जहाँ मैं काम करता हूँ बैटरी का, उसमें तो इशू नहीं है। उसका जो हेड है, फोरमैन है, उसने कहा कोई बेटा मसला नहीं है, आप कर ले शूट। तो बाकी लीड 1 है जहाँ पे कपड़ा तैयार होता है, वो आपको सारा दिखाऊंगा इंशाल्लाह। तो बाकी मैं आप शुरू करता हूँ जहाँ तक शूट कर सका यार, क्योंकि आप लोगों को पता ही है जॉब का। ये सारा स्क्रैप पड़ा है इधर, ये ट्रैक्टर खड़ा हुआ है इनका। नाइट टाइम है तो नाइट टाइम व्यू आपको होता है जो आना है, क्योंकि व्लॉग तो मैंने अपलोड करना ही करना है। तो आज बाहर शूटिंग किया, उसके लिए माजरत। लेकिन आज का व्लॉग भी काफ़ी इंटरेस्टिंग ही होगा, क्योंकि फैक्ट्री टूर एक मज़े की चीज़ है यार, जो आप लोगों को पता लगे। ये सारा इस तरफ यानी स्क्रैप वगैरह है, ये स्टोर है, ये पानी की टैंकी है, ये एरिया है जहाँ पे हेड टू हेड मशीन्स कहते हैं इनको। जो एक तो होती है ना कपड़ा, यार एक खड़े से यार सहन से निकल गया, क्या कहते हैं उसको। अच्छा मैं आप लोगों को दिखाऊंगा बाद में, अभी तो हेड टू हेड में मुझे जाने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि इधर एचआर से मैं ना कभी मिलूँ। ये जनरेटर वगैरह लगे हैं, ये ऑयल टैंकर वगैरह पड़े हैं, जनरेटर लगा हुआ है, ये लिफ्ट वगैरह ऊपर लगी हुई है, नज़र आई इस टाइम नज़र मुश्किल ही आनी। लिफ्ट ये इधर है, लिफ्ट नज़र आनी। तो बाकी हेड टू हेड मशीनों की मैं आपको थोड़ी सी झलक दे सकता हूँ, तो बस आप साइड से देख लें। ये होती है हेड टू हेड मशीनें, ये एचआर खड़ा है इनके सामने। तो बाकी फैक्ट्री बड़ी ज़बरदस्त है, इजी माहौल है। ये सारा स्क्रैप एरिया है, ये जनरेटर वगैरह लगे हैं, अब नज़र आए शायद एसी वगैरह। तो बाकी मैं आपको दिखाता हूँ, अभी सब्र करें, यहाँ से जाते हैं वरना इधर से। ये शेयरिंग एरिया है जहाँ पे कपड़ा वगैरह बनता है। ये देखें, ये बनते हैं इधर कपड़े, दुपट्टे वगैरह, कढ़ाई वगैरह, ये देखें आप, ये सारा कुछ इधर है। ये शेयरिंग मशीन है पीछे से, ये सारा। तो इधर से ये शुरू होता है। उसके बाद गाइस अब बात ये है कि अब मुझे भी देख रहे जो हाल होता है फैक्ट्री में, पीने पानी वगैरह पीते हैं। उसके बाद पानी इधर से पीना पड़ेगा, गिलास में मुझे लगता है नहीं पड़ा। ये टैंकी पड़ी है, कूलर लगे हुए हैं फिल्टर वाले, लेकिन ये फिल्टर और ठंडा पानी आता है। अच्छा जी, तो पानी पी लिया, तो पानी वगैरह पी लिया। अब दिखाता हूँ आपको जहाँ तक मेरी गई कोशिश वगैरह हो सकी। तो चलते हैं, ये सारा आप देखते जाए। अभी गुजरे हैं ये शॉट, शायद पहले भी मैं ले चुका हूँ, तो अब दोबारा ले रहा हूँ। तो अब इंशाल्लाह अगर सुबह का शॉट बन सका ना, तो सुबह का शॉट मैं लूँगा। मुझे लगता है सामने से शान साहब आ रहे हैं। हाँ क्या हुआ, रेस्ट है ख़त्म रेस्ट? इनका रेस्ट था 3-4 घंटे जनाब, रेस्ट करके खड़े हैं। 4 देख रहा है, ये क्या कर रहा है, देखने दो
लेकिन अब यार बात है ना, पहले लोग मना करते हैं फैमिली व्लॉगिंग नहीं है तो व्लॉग में नहीं लाना, हमारी फैमिली है। जब आप लोग फेमस होते हैं फिर वही कहते हैं आप लोगों को हमें व्लॉग में नहीं, तो इसलिए कहते हैं स्ट्रगल और डिफ़िकल्ट मुश्किलात आपको हर जगह देखनी पड़ती है, स्ट्रगल आपको करनी पड़ती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये है खाता, ये ऊपर इन्होंने मुझे नहीं समझ आती है लोहा क्यों लगाया हुआ है। मैं बाकी आप लोगों को दिखा देता हूँ जितना मेरे से शूट हो सकता है। ये सामने फेस मशीन लगे जहाँ पे हमारी हल्दी वगैरह काशी खड़ा है। ये वो रहता है सारे शीशे के कैबन ऑफिस वगैरह स्टोर रूम वगैरह, ये सारा ऑफिस वगैरह। ये सोए हुए हैं जनाब रेस्टोरेंट का। ये काशी साहब बैठे हैं, ये 1 या 2 दिन के मेहमान हैं। जैसे तनख्वाह मिली उन्होंने उधर से चले जाना है। जज साहब गेड़े पे हैं, यानी चेक कर रहे हैं जज साहब। आपको दूर से उनके बाल देख के जाने, सबसे डिफरेंट बाल जज साहब के, दूर से देख के जानिए बाल। वो सोया हुआ है उधर पम्मा, ये सैम्पली वगैरह, ये सारे दानिश इधर सोया हुआ है। ये हमारा कमांडर है, ये दानिश। तो आज का व्लॉग बाहर शूट नहीं कर सका, बाहर कैसे होगा। ये जट साहब आप गुजरेंगे, देखना जट जट साहब ने देख लिया तो जट साहब अपने पोज वगैरह दिखा रहे। जट कहता, काशी कहता मुझे व्लॉग में लो, मेरे बालों की सेटिंग वगैरह नहीं है, मेरी आवाज़ आ गई है।